किसान लगातार अपनी मांगों को लेकर लंबे समय से दिल्ली में रोष धरना दे रहे हैं। दूसरी तरफ पठानकोट के लदपालवां टोल प्लाजा पर भी किसानों ने कृषि बिलों के खिलाफ मोर्चा संभाला हुआ है। 70 से 80 वर्षीय बुजुर्ग कड़कती ठंड में लगातार टोल प्लाजा पर बने हुए हैं। टुडे हेडलाइंस इन किसानों के जज्बे को सलाम करता है। देखिए ग्राउंड जीरो से टुडे हेडलाइंस टीम की खास रिपोर्ट। तुसी देख रहे हो टुडे हेडलाइंस, मैं हाँ निशा प्रभा। तो अज असी पहुंचे हाँ लदपालवां टोल प्लाजा से। कृषि बिलों के खिलाफ और विरोध में जड़े किसान जथेबंदियां ने इत्थे डटियां हुई ने। किसान इत्थे बैठे ने, किसान नेता ने, किसान आगू ने। और जदों कड़कती ठंड विच तुसी लोग रजाइयां दा निग मान रहे हो, मूंगफली रेवड़ियां गचक दा आनंद मान रहे हो, उस वेले इन्हां सब चीज़ां नूं पैदा करन वाला किसान सड़कां ते है, अन्नदाता सड़कां ते है। ते अज असी जानांगे कि इन्ने दिनां बाद भी इन्हां दा हौसला किस म्यार ते है। उस हौसले नूं जानन लई अज असी पहुंचे हाँ लदपालवां टोल प्लाजा। तुसी देख सकते हो पिछे इन्हां गड्डियां नूं कोई रोक टोक नहीं है इन्हां दी बदौलत, क्योंकि लगातार डटे हुए ने। गल करांगे किसान नेता ने, किसान आगू ने, इन्हां कोल बैठ के जिहड़ा जिंदगी दा फलसफा ये लै के चले ने, जिहड़ी लड़ाई ये लै के चले ने, उहदे लई गल करांगे। बहुत बहुत पहला तो धन्यवाद कि तुसी साडे चैनल दे राही लोकां नाल रूबरू होण लगे हो। ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਹੀ ਪਹਿਲਾਂ ਸਰ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਝੁੱਕ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇੰਨੀਆਂ ਉਮਰਾਂ, ਇੰਨੇ ਜਿਗਰੇ ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਲੈ ਕੇ ਇੱਥੇ ਬੈਠੇ ਹੋ। ਮੈਂ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹਾਂਗੀ ਕਿ ਅੱਜ ਦਾ ਕੀ ਹਾਲਾਤ ਹੈ, ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਸੰਘਰਸ਼ ਹੈ ਇਹ ਇਸ ਵੇਲੇ ਤੁਹਾਡੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਕਿਸ ਮਿਆਰ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚ ਚੁੱਕਿਆ? ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਟੂਡੇ ਹੈਡਲਾਈਨਸ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਸਾਡੇ ਅੱਜ ਸਾਨੂੰ ਕਵਰ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਆਏ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਅਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰੇ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰੇ ਸਰੋਤਿਆਂ ਦਾ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਸਾਨੂੰ ਇਸ ਮੀਡੀਆ ਨੇ ਅਸਲ ਵਿੱਚ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਸੰਘਰਸ਼ ਨੂੰ ਮੀਡੀਆ ਨੇ ਹੀ ਸਿਖਰਾਂ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚਾਇਆ, ਅਤੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦਾ ਇਸ ਵੇਲੇ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਸਾਡਾ ਸੰਘਰਸ਼ ਆ, ਇਹ ਦਿੱਲੀ ਕੀ ਅਤੇ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਕੀ ਅਤੇ ਸਾਰੇ ਭਾਰਤ ਵਰਸ਼ ਵਿੱਚ ਕੀ ਸਿਖਰਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆ। ਸਾਡੀ ਉਮਰ ਭਾਵੇਂ ਜਿੰਨੀ ਮਰਜ਼ੀ ਹੋ ਗਈ ਆ, ਪਰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਸਾਨੂੰ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਆ, ਹੁਣ ਸਾਨੂੰ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਆਪਣੇ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਆ ਵੀ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਹਰ ਮੁਸੀਬਤ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਟਾਕਰਾ ਉਹ ਅਸੀਂ ਆਪ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਔਰ ਆਪ ਕਰਦੇ ਰਵਾਂਗੇ। ਸਾਡੇ ਉੱਥੇ ਬਜ਼ੁਰਗ, ਸਾਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਵੀ ਬੈਠੇ ਆ, ਸਾਡੀਆਂ ਬਜ਼ੁਰਗ ਮਾਤਾ ਵੀ ਬੈਠੀਆਂ, ਸਾਡੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਵੀ ਬੈਠੀਆਂ, ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਵੀ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਬੈਠੇ ਆ, ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਖੁਦ ਦਿੱਲੀ ਮੈਂ 10 ਦਿਨ ਲਾ ਕੇ ਆਇਆ ਔਰ ਇੱਥੇ ਮਗਰ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਪਠਾਨਕੋਟ ਵਿੱਚ ਵੀ ਅਸੀਂ ਇਸ ਸੰਘਰਸ਼ ਨੂੰ ਕਾਮਯਾਬ ਬਣਾਉਣ ਲਈ ਅੱਜ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੇ ਕਿਸਾਨ ਭਰਾਵਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਭੁੱਖ ਹੜਤਾਲ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨੀ ਆ, ਉਹ ਸਾਡੀ ਕੱਲ੍ਹ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਭੁੱਖ ਹੜਤਾਲ 'ਤੇ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਹਾਂ। ਔਰ ਅੱਜ ਫਿਰ ਸਾਡੇ ਇੱਥੇ ਸਰਦਾਰ ਸੁਬੇਗ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਸਰਦਾਰ ਪਸੌਰਾ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਸਰਦਾਰ ਬਖਸ਼ੀਸ਼ ਸਿੰਘ ਨਾਮਧਾਰੀਏ ਜੀ, ਸਰਦਾਰ ਕਰਮ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਸਰਦਾਰ ਮੱਖਣ ਸਿੰਘ ਜੀ ਜਿਹੜੇ ਆ, ਅੱਜ 5 ਸਿੰਘ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ ਇੱਥੇ ਭੁੱਖ ਹੜਤਾਲ 'ਤੇ ਬੈਠੇ ਆ। ਬਾਕੀ ਬੇਟੇ ਗੱਲ ਇਹ ਆ ਵੀ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਤੱਕ ਮੋਦੀ ਦੀ ਨੀਅਤ ਅਤੇ ਨੀਤੀ ਦੋਨੇ ਨਹੀਂ ਚੰਗੀਆਂ, ਜੇ ਉਹ ਚੰਗੀਆਂ ਹੋਣ ਤਾਂ ਸ਼ਾਇਦ ਭਾਰਤ ਵਰਸ ਦਾ ਇਹ ਹਾਲ ਨਾ ਹੁੰਦਾ। ਉਹਨ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਇਹੋ ਹੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਅੱਗੇ ਅੱਜ ਤੱਕ ਕਿਸੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕੰਪਨੀਆਂ ਬਣਾਈਆਂ ਸੀ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਸਹੂਲਤਾਂ ਦੀ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਿ ਲੋਕਤੰਤਰ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ, ਪਰ ਇੱਕ ਇਹੋ ਜਿਹੀ BJP ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਮਾੜੀ ਨੀਤੀ ਅਤੇ ਨੀਅਤ ਵਾਲੀ ਆਈ ਵੀ ਜੇ ਵਾਜਪਾਈ ਜੀ ਆਏ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ 3 ਕੰਪਨੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਵੇਚ ਦਿੱਤੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ। ਪਰ ਆਹ ਤਾਂ ਇੱਕ ਔਰੰਗਜ਼ੇਬ ਔਰ ਮਲਕ ਭਾਗੋ ਔਰ ਤੁਗਲਕ ਮੁਹੰਮਦ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਜਨ ਚੰਮ ਦੇ ਸਿੱਕੇ ਚਲਾਏ ਸੀ, ਉਹੋ ਜਿਹਾ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਸਾਡੇ ਭਾਰਤ ਵਰਸ਼ ਨੂੰ ਮਿਲ ਗਿਆ। ਪਰ ਮੈਂ ਟੋਕਣਾ ਚਾਹਾਂਗੀ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਉਸ ਵੇਲੇ ਵੀ ਸਿਰ ਦਿੱਤੇ ਸੀ ਅਤੇ ਤਾਂਹੀਓ ਸਰਦਾਰੀਆਂ ਕਾਇਮ ਹੋਈਆਂ ਸੀਗੀਆਂ, ਔਰ ਅੱਜ ਵੀ ਉਹੀ ਹੋਇਆ ਕਿ ਸ਼ਹੀਦੀਆਂ ਪਾ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿਸਾਨ। ਦਿਲ ਤਾਂ ਦੁਖਦਾ ਹੈ, ਬਟ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਿਖਰ 'ਤੇ ਇਹ ਸੰਘਰਸ਼ ਇਸ ਵੇਲੇ ਪਹੁੰਚ ਚੁੱਕਿਆ ਹੈ, ਇਸ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਸੋਚਦੇ ਹੋ ਕਿ ਕਿੱਥੋਂ ਤੱਕ ਇਹ ਲੜਾਈ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਜਾਏਗੀ? ਬੇਟਾ ਗੱਲ ਇਹ ਆ, ਕੱਲ੍ਹ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਲੈਟਰ ਕੱਢਿਆ, ਇਹ ਸਰਕਾਰ ਇੰਨੀ ਫਰੇਬੀ, ਝੂਠੀ, ਬੈਰੂਪੀ,
ਉਹ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਬਾਰ ਬਾਰ ਦੁਹਰਾ ਰਹੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਿ ਅੱਗੇ 3 ਮੀਟਿੰਗਾਂ ਹੋ ਚੁੱਕੀਆਂ 6 ਮੀਟਿੰਗਾਂ ਹੋ ਚੁੱਕੀਆਂ ਉਹੋ ਹੀ ਗੱਲਾਂ ਹੁਣ ਉਹ ਚਿੱਠੀ ਵਿੱਚ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਭੰਬਲ ਭੂਸੇ ਪਾਉਣ ਲਈ ਤੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਭੰਬਲ ਭੂਸੇ 'ਚ ਪਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਉਹ ਚਿੱਠੀ ਕੱਢੀ ਆ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਭਾਈ ਲਾਲੋ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਖੂਨ ਤੇ ਪਸੀਨਾ ਇੱਕ ਵਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਚਿੱਠੀ ਲਿਖੀ ਆ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨੂੰ ਉਹਦਾ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ ਵਾ ਵੀ ਬੰਦਾ ਬਣ ਜਾ ਸਾਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਕਾਨੂੰਨ ਆ ਵਾਪਸ ਲੈ ਪਰ ਬੇਟੇ ਤੈਨੂੰ ਇਹ ਗੱਲ ਦੱਸ ਦਈਏ ਸਰਦਾਰੀਆਂ ਉਹ ਸਾਡੇ ਸਾਰੇ ਭਾਰਤ ਵਰਸ਼ ਦੇ ਹਰ वर्ग के धर्म ने सिख पंथ नूं अपनाया गुरु नानक देव जी सिद्धांतां नूं अपनाया जिहदे विच हक ते सच वास्ते लड़न लई उन्होंने जिहड़ा सानूं दस्या होया वा उहदे लीयां ते चलदे किसान जिहड़े आ उन्हां दे खून नाल चिट्ठी लिखण दा मतलब इह आ वी जे सानूं हुण खून वी वहाउणा पिया ते असीं अपने हक जिहड़े आ लै के रहांगे सानूं इहदी कोई परवाह नहीं हैगी। जदों इह काफिला तुरिया सी तां किसान कल्ले संघर्ष आए अज दा जिहड़ा दौर है किसान जथेबंदियां दे नाल नाल होर जिहड़ी समाज सेवी संगठन होण जां राजनीतिक पार्टियां होण बहुत सारे लोग ईवन कलाकार जिहड़े ने आर्टिस्ट ने उह तुहाडे जिहड़े नाल तुर पए ने और आम जनता इस वेले चाहे वह बिहार होवे चाहे वह कोई होर राज होवे हर एक स्टेट तो लोग जुड़ रहे ने जिहड़ा इह हुलारा मिल रहा है इहनू किस तरह देखदे हो इह जिहड़ी फुट पाउण दी कोशिश कर रहे सी उह नाकाम होई है। बहुत वधिया सवाल तुसीं कीता फुट पाउण दी तां तुहानूं पता ही आ ये जिहड़े बीजेपी सरकार आ एक धर्म के नाँ के उत्ते बनी सी हिंदू तत्व के आधार के उत्ते बनी सी जिहड़े हुण भी कहिंदे आ वी असीं इहनूं एक हिंदू राष्ट्र बनाउणा पर जे किसानां ने उत्थे धरने लाए मैं तुहाडी गल दा बाद च जवाब दिंदा उह वी पूरा दूंगा जे धरने लाए तां उत्थे सानूं धरनियां तों बैठियां नूं कहा गया ये खालिस्तानी ने ये बोडो ने असाम दे ये दूजे अतवादी ने उड़ीसा दे पर मत्था टेकन पहुंच गए जी रकाबगंज हाय मेरे रब्बा मत्था टेकन ते पहुंच गए पर की दसन गए दसन लगे आ उथे करतूत की आ गल्ली असी चंगियां अचारी बुरियां मनुख सुधा कालियां बारों चिटवियां चिट्टे कपड़े पा के कदी तुसी भंगवें कपड़े पा लेंदे हो कदी तुसी पीले कपड़े पा लेंदे हो कदी तुसी चिट्टे कपड़े पा लेंदे हो कदी तुसी रविंद्रनाथ टैगोर दा रूप धारण करके लोकां नूं की दसदे हो लोग तुहाडी करतूत नूं जाण गए आ वी एक भारत वर्ष नूं जे झूठा प्रधानमंत्री मिलिया तो एक नरेंद्र मोदी मिलिया जिन हर गल ते पब्लिक नाल झूठ मारिया तुसी कहिंदे साडे नाल लोग जुड़ गए लोकां नूं इहदियां चालां दा पता लग गया वी इह ते लोकां नूं सिर्फ 2-3% कारपोरेटर लोकां दा बंदूए मजदूर बना के काम लैना चाहुंदा जद के सारा पता लग गया इहदियां नीतियां की ने सारा कंपनियां वेच दित्तियां वा रेलां वेचतियां जहाज़ वेचते भारत पेट्रोलियम वर्गे जिहड़ियां कंपनियां वह वेच छड़ियां हुण ते सिर्फ किसानां नूं ते मजदूरां नूं कारपोरेटर घराणे अगे जिहड़ा वेचना चाहुंदा इस करके सारे गायक की विरोध पार्टियां जिहड़ियां विरोधी पार्टियां उन्हां ते कई वार अपने जिहड़े आ उह अलग अपने पार्टियां दे जिहड़े आ लाउणे हुंदे आ कम्म उन्हां ने वोटां लैणियां पर नहीं हुण समाज भारत वर्ष के सारे लोग हर स्टेट के सारे लोग ये गल समझ गए भी मोदी सरकार सवाए लुट्टण तो ते कारपोरेटर घराणियां नूं सारा कुछ देण तो सवाए पब्लिक के हित में काम ही कोई नहीं कर सकती जिथे कहिंदा सी 200 करोड़ की नौकरी जिहड़ी हर साल देंगे आर बेरोज़गारी दूर कर देंगे आ कीता की आ कोई नौकरी मिली किसी नूं ईवन इत्थों तक कि जिन्हें भी साढ़े पढ़े लिखे नौजवान सके वह भी इन्हें कारपोरेट घराणे के गाड़ी बंधुए मजदूर बना के उन्हों की पढ़ाई का शोषण करने वास्ते सुटे आ हूँ जोड़े कि सारे किसानों भी पर असी दस जन देना चाहते हैं भी मोदी जी वेख लो उत्थे भी बार्डर मल्ले आ इधर पाकिस्तान का बार्डर लगा ये भी असी मल्लिया जे जे बार्डर जे साढ़े आर्मी में वा तो वह भी साढ़े पुत्र आ साडिया धियां उत्थे आर्मी में भी काम कर दियाँ पुलिस में की BSF में की ITBP में की CRPF में की हर थान के उत्ते जिहड़ा लोगों के करके जिन्हें सिर ते तुसी राज कर रहे हो वह भी साढ़े किसानों के मजदूरों के पुत्र आ और तैनू यह दस देने चाहते हाँ भी तैनू यह पता लग गया ना भी फौज के विच उन्होंने कहा भी जे किसानों से कोई गल हुई तो असी किसानों के नाल होवांगे सो मोदी ने यह गल समझ आनी चाहिए जिहड़ा अजे तक नहीं समझदा वो कोई मंदबुद्धि जी आ गई आज रूह औरंगजेब की फूकी गई आ औरंगजेब तो सिर्फ जनेऊ लाउंदा सी ये किसानां ते मजदूरां दे गले लाउण नूं फिरदा उन्हां नूं कतल करन नूं फिरदा ये मुहम्मद तुगलक अपना चम का सिक्का चलाउणा चाहुंदा ते जिहड़ा अज एक बहुत महत्वपूर्ण निर्णय लिया जथेबंदियां वालों कॉमरेड यूनियन वालों कि एक जिहड़ा टाइम का खाना भुख हड़ताल एक टाइम की करनगे बहुत हुलारा जिहड़ा तुहानूं मिल रहा सब
संगठनों वालों भी मिल रहा है। यू किस तरह देखते हो कि अन्नदाता जड़ा जड़ा सारी दुनिया नू रोटी खवांदा उहदे पिछे अज इत्थों नौबत आ गई भी एक टाइम का खाना भी छड्डना पएगा। ये सरकार इन्नी अन्नी बोली क्यों हो गई? देखो सरकार अन्नी बोली तो पहले ही सी, कितना ना होएगी अन्नी बोली। इन अन्नी बोली इस करके हुई है, तुहानूं मैं अगे दस्या भी यह बंधुए मजदूर बनाउणी चाहुंदी आ। इहदी नीति एक जालम हिटलर वर्गी आ, पर मैं कहूँगा इहदे नाल ते सिकंदर वर्गे राजे चंगे रहे जिन्हां जाण लग्या कोई जनता नूं संदेश ते दित्ता सी भी मेरे हाथ बाहर कढ दिओ, मैं बड़ा जुल्म कीता, मैं नाल कुछ नहीं लैके जाणा। पर इहनूं ते उह वी नहीं पता, इहनूं ते जे कोई इहदी धी पुत्तर होए ते माड़ा मोटी शायद शर्म होए भी मेरी कोई मगरा, इहनूं ते उह वी नहीं पता नहीं किहदे वास्ते लुट रिहा है। सो मैं इस करके कहूँगा भी ये एक हिटलर आ, जिहड़े आ भुख हड़ताल ते साडे साथी बैठे आ ना, ये किसी के कहण ते नहीं, इन्हां विच अपने बलबले आ, जोश आ और होश भी आ भी जेकर असी ना होए तो फिर गाड़ी अं आने वाली अपनिया पीढ़ियां नू की दस के जावांगे। पंजाब पंजाबियों का जिन्होंने हर कुरबानी 90% का जिहड़ी कुरबानी आ देश नू आज़ाद कराउण लई उह साडे पंजाब ते पंजाबीयत दी आ। पर ये मोदी नूं इन्हां गल्लां दा पता नहीं, इन्हां नूं पता होना चाहिए। इन्होंने अपना अजे तक जिथे इन्हां दे RSS का दफ्तर आ उत्थे तक अजे तक देश का तिरंगा झंडा नहीं लहराया इन्होंने, और ये गल्लां देश हित दीआं करदे आ। जे साडे वर्गियां नूं ये अतवादी ते सानूं बोडो ते सानूं कई कुछ कहिंदे आ, ते मैं ते कहूँगा वड्डे अतवादी इस ने BJP सारी सरकार ते मोदी उन्हां दा सरगना आ जिहड़ा कि सारे इस अतवाद नूं चला रहा, जिहड़ा कहिंदा असीं हिंदू राष्ट्र बनाउणा। और असीं दस दिंदे आ उहनूं इह दस ही दित्ता भी आह जिहड़ा किसान अंदोलन आ इह इक जन हित अंदोलन बन गया, कल्ला किसानां दा नहीं रिहा, किसान ते इक अन्नदाता आ। अन्न जिहड़ा उह गरीब भी खांदा अमीर भी खांदा, इहदे अन्न दे विच्चों ही जिहड़े इह लोकां नूं वंडदे आ गरीबां नूं दिंदे आ, उह कित्थों देणे आ जदों इह सारी जिहड़ी इह अपने एक प्राइवेट मंडी नूं साडी सरकारी मंडी दे बराबर लिआउणा चाहुंदा। क्यों लिआउणा चाहुंदा? इहो ही करके भी सारे वो कारपोरेटर घराने लुट्टणगे। इह कहिंदा ना किसानां नूं असीं खोल देती आ, तुसीं जिथे जाके मर्जी वेच सकदे हो, व्यापारी नहीं आणगे जिथों मर्जी खरीद सकदा, खरीद सकदा। पर नहीं, इन सिर्फ एक जनता नूं ਭੰਬਲ ਭੁੱਸੇ ਪਾ ਕੇ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਦਿੱਤਾ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਸਾਡੇ 55 IAS ਅਫਸਰ ਜਿਹੜੇ ਰਿਟਾਇਰਡ ਆਪਣੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ, ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਆ ਸਾਰੇ ਕਾਨੂੰਨ ਦੀਆਂ ਕਾਪੀਆਂ ਲੈ ਕੇ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਦਿੱਲੀ ਸਿੱਧੂ ਬਾਰਡਰ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚ ਰਹੇ ਆ, ਔਰ ਇਸ ਮੋਦੀ ਨੂੰ ਅੰਨੇ ਨੂੰ ਬੋਲੇ ਨੂੰ ਗੁੰਗੇ ਨੂੰ ਦੱਸ ਦੇਣਗੇ ਵੀ ਅੰਨੇ ਆ ਆ ਪੜ੍ਹਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਮੋਦੀ ਪੜ੍ਹਿਆ ਨਹੀਂ, ਉਹਨੂੰ ਪੜ੍ਹਾਉਣਾ ਕੀ ਆ? ਮੋਦੀ ਦਾ ਕੋਈ ਕਲਾਸ ਫੈਲੋ ਨੂੰ ਅੱਜ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਨੇ ਕਿਹਾ ਮੋਦੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹਦਾ ਰਿਹਾ, ਕਦੀ ਕਿਸੇ ਨੇ ਕਿਹਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ, ਇਹ ਨਹੀਂ ਵੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਫਲਾਣੇ ਥਾਂ ਨੇ ਨੌਕਰੀ ਕੀਤੀ ਆ, ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ ਵੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਇੱਥੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਰਿਹਾ। ਅਨਪੜ੍ਹ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਔਰ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਨਲਾਇਕ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਨੂੰ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲਣਾ, ਔਰ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਜਿਹੜਾ ਵਾ ਉਹ ਇਹ ਇੱਕ ਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਚਲਾਉਣਾ ਤੇ ਕੀ ਇੱਕ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਚਲਾ ਸਕਿਆ ਤੇ ਇਹਨੇ ਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਕੀ ਚਲਾਉਣਾ ਆ? ਸੋ ਇਹ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਸਾਡੇ ਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਬਰਬਾਦ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਧਰਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੰਡ ਕੇ। ਪਰ ਬਾਬੇ ਨਾਨਕ ਹੋਣਾ ਕਹੇ ਮਾਨਸ ਕੀ ਜਾਤ ਸਭੇ ਏਕ ਪਹਿਚਾਨ ਵੋ, ਇਹ ਪਹਿਚਾਨ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਇਹ ਸਿਰਫ ਇਹਨੂੰ ਹਿੰਦੂ ਤੱਤਵ ਯਾਦ ਰਹਿੰਦਾ, ਬਾਕੀ ਇਹ BC SC ਹੋਰ ਬਰਾਦਰੀਆਂ ਨੂੰ ਤਾਂ ਸਮਝਦਾ ਕੱਖ ਨਹੀਂ ਗਾ ਵੀ ਉਹ ਵੀ ਇੱਕ ਮਨੁੱਖ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਸਾਡੇ ਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਰਹੇ ਆ। ਇੱਥੇ ਇਹ ਇੱਕ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਜਿਹੜਾ ਵੱਖ ਵੱਖ ਫੁੱਲਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਇੱਕ ਪਟਾਰੀ ਆ, ਇੱਕ ਖੇਤੀ ਆ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੱਖ ਵੱਖ ਕਿਸਮ ਦੇ ਫੁੱਲ ਅਤੇ ਵੱਖ ਵੱਖ ਸੁਗੰਧਾਂ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਪਰ ਇਹ ਇੱਕ ਇਕੱਲਾ ਹੀ ਆ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਜੋ ਮੈਂ ਕਰਾਂਗਾ ਉਹੋ ਹੀ ਹੋਊਗਾ। ਇਹ ਇੱਕ ਹਿਟਲਰ ਦੀ ਰੂਹ ਆ, ਪਰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਵੀ ਬੜਾ ਸਿਆਣਾ, ਜਦੋਂ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਨਾ ਵੀ ਮੌਤ ਕਿਸੇ ਦੀ ਆਉਂਦੀ ਆ ਜਾਂ ਮਾੜੇ ਕਰਮ ਕਰਦਾ ਤਾਂ ਫਿਰ ਉਹ ਸ਼ਹਿਰ ਵੱਲ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਗਿੱਦੜ ਜਿਹੜਾ ਆਉਂਦਾ ਅਤੇ ਉਹ ਸੋਏ ਆ, ਇਹਨੇ ਹੁਣ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨਾਲ ਪੰਗਾ ਪਾ ਲਿਆ, ਇਹ ਹੁਣ ਆਪੇ ਹੀ ਇਹਦਾ ਨਿਰਣਾ ਨੇ ਆਪੇ ਹੀ ਰੱਬ ਨੇ ਹੀ ਕਰ ਦੇਣਾ ਇਹਦਾ ਵੀ ਜਾਂ ਤਾਂ ਇਹਨੂੰ ਕਿਤੇ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਰੱਬ ਨੇ ਕੋਈ ਬਿਮਾਰੀ ਲਾ ਦੂਗਾ ਜਾਂ ਇਹ ਕਿਤੇ ਹੋਰ ਬਹਿ ਜੂਗਾ। ਜਿੰਨਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਸਿੱਧੂ ਬਾਰਡਰ 'ਤੇ ਤੰਗ ਕੀਤਾ, ਜਿੱਥੇ ਬੱਚੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਚਿਰ ਦੇ ਬੈਠੇ ਆ, ਜੇ ਕੋਈ ਦੇਸ਼ ਦਾ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਰਾਜ ਦਿੰਦੇ, ਰਾਜ ਦੇਣਾ ਮਹਾਰਾਜਾ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਵਰਗਾ ਦਿਓ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿਰਫ ਅਤੇ ਸਿਰਫ ਜਿਹੜੇ ਆ 30-35% ਜਿਹੜੇ ਉਦੋਂ ਸਿੱਖ ਸੀਗੇ, ਬਾਕੀ ਸਾਰੇ ਅਦਰ ਧਰਮਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਸੀਗੇ ਉਹ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹਦੇ ਰਾਜ ਵਿੱਚ ਸੀ। ਪਰ ਉਹ ਰਾਜਾ ਸੀਗਾ ਜਿਹੜਾ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਕਾਲ ਦੇ ਸਮੇਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਘਰਾਂ ਵਿੱਚ ਆਪ ਪਿੱਛਾਂ ਦੇ ਬੋਰੀਆਂ ਚੁੱਕ ਚੁੱਕ ਕੇ ਛੱਡ ਕੇ ਆਉਂਦਾ ਰਿਹਾ, ਔਰ ਇਹ ਜਿਹੜਾ 10-10 ਲੱਖ ਦਾ ਸੂਟ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਕਿਹਦੇ ਸਿਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪਾਉਂਦਾ? ਸਾਡੇ ਪਬਲਿਕ ਦੇ ਪੈਸੇ ਆ। ਇਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਦੱਸ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਤੂੰ ਕਾਨੂੰਨ ਬਣਾਉਣਾ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦਾ ਬੜੀਆਂ, ਤੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਜਾਰੀ ਕਰਤਾ ਆਪਣੇ MSP ਦਾ, ਤੂੰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ? ਫਿਰ ਕਹਿੰਦਾ ਇੱਕ ਦਿਨ ਬਕਵਾਸ ਕਰਨ ਡਿਆ ਸੀਗਾ
टीवी के उत्ते कहिंदा है मैं जिहड़ी आ स्वामीनाथन की रिपोर्ट लागू करती आ। जे तू स्वामीनाथन की रिपोर्ट लागू की तो सानू झोने का 3300 रुपया मुल क्यों नहीं मिलया, सानू कणक का मुल जिहड़ा 4800 रुपये क्यों नहीं मिलया, सानू दालों का मुल 5500 रुपये क्यों नहीं मिलया। वो इस करके नहीं मिले क्योंकि कई हज़ार करोड़ जिहड़ा पार्लीमेंट की बिल्डिंग ते खर्च होना है, ये जिहड़ियां सरकार दी नीतियां इन्हां करके तुसीं अज इत्थे बैठण नूं मजबूर हो। एक पासे साडा सिर शर्म नाल चुकदा है कि असीं इसे देश च हाँ कि जिथे अन्नदाता सड़कां ते बैठे आ, साडे बजुर्ग सड़कां ते बैठे आ ठंड च। और मैं ये भी जानना चाहवांगी तुहाडा रोस जिहड़ा उह असीं देखिआ है, बट सारा दिन तुसीं इत्थे बैठदे हो, जिहड़ी चर्चा हुंदी है उह किहड़े मुद्दिआं ते, खास करके जिहड़े भुख हड़ताल ते बैठे ने, मैं उन्हां नाल जरूर रूबरू होना चाहवांगी कि किस तरह की चर्चा जिहड़ी है उह इत्थे इस बैठक च हुंदी है, इह इक तरह की थोड़ी सत है, इत्थे किस तरह की चर्चा जिहड़ी तुसीं करदे हो। मैं पहला सब तो पहला सारिआं नूं सति श्री अकाल कहना जी, जी आया कहना। असीं सारे जने कोई भी वार की गल नहीं करते, सारी गल किसानी ते हुंदी है जी। किसान की कर रहा हुण, किसान कित्थे बैठा है, किसान नाल की होएगा, किसान नाल की होना जा रहा, इह इसे विचार ते असीं गल्लां करदे हां। ते तुहाडा दिन जिहड़ा किस तरह गुजरदा है इत्थे, कोई तकलीफ दुख इत्थे? सानूं तकलीफ किस तरह होनी है जी, असीं गुरु नानक देव दे असीं सिख हां, गुरु गोबिंद सिंह दे असीं अमृत वाटे नाल असीं सकिया होया, अमृत सकिया होया असीं सिंह हां। तो सानूं तकलीफ किसी गल की नहीं, ना सानूं ठंड है, ना सानूं भुख है, ना सानूं दुख है, ना तकलीफ है, ना बुखार है, ना खंघ है, असीं बड़े खुश हाँ। तो लेकिन असीं मोदी नूं इहो ही संदेश भेजना चाहते हैं कि किसी भी तरीके नाल किसानां नाल बैठ के बिच बैठता सही, जे असीं दिल्ली जा सकते हैं तेरे कोल पंजाब चो चल के की गल, तू दिल्ली दे अपने अपने क्वार्टर चो निकल के किसानां कोल क्यों नहीं आ सकता, की गल है तेनूं भी क्यों नहीं आ सकता, सानूं जवाब दे। ये वो चेहरे ने जिहड़े चढ़दी कला च ने हमेशा, ये इत्थे धरने ते बैठे ने, बट फिर भी जिहड़ा जिगरा है वह परबत है, पहाड़ वगू जेरा जिहड़ा इन्हां बजुर्गों का, और देख के बड़ी फखर की गल यह है कि इन्हां दा हौसला हाले भी टुटिया नहीं और ना ही कदी टुटेगा, क्योंकि जिहड़ी किसानी है, किसानी बड़े एक जेरे वाली गल है। जदों फसल असी बीजते हाँ उस तो कई महीने बाद वो फसल जिहड़ी है वह तैयार हुंदी है, और वो जिहड़ा जिगरा इन्हां च प्रतख देखण नूं मिलदा है। अपील लोगों नूं कि जिहड़े साडे व्यूअर सानूं देख रहे हैं, आओ देखो कि ये किस तरह इत्थे हौसले नाल बैठे हुए ने, और लगातार जिहड़ी मुहिम है वह चल रही है। किसानी बचाण वास्ते नहीं है, ये तुहाडे प्लेट की रोटी बचाण वास्ते है, तुहाडा आने वाला भविख बचाण वास्ते इत्थे बैठे हुए ने। इन्हां दा कल्लियां दा कोई भी उपक्रम नहीं है, ये साडे सारयां दी जिंदगी दा सवाल है, साडे भविख दा सवाल है। ऑर्डर ते असीं अज हाँ, और असीं तुहानूं दिखाउण लगे हाँ कि इन्हां दे बजुर्गां दे जिन्हां नाल असीं हुणे गलबात कीती है, इन्हां दा रहण दा सहण दा रात दा जिहड़ा इत्थे रुकदे ने की प्रबंध किए गए ने, आओ तुहानूं दिखाउने हाँ। ए बैडिंग्स जिहड़ियां लगाईआं गईआं ने, और जिवें कि तुसीं देख सकदे हो हीटर दा प्रबंध किया गया है इत्थे, ठंड बहुत है। खैर जिहड़ी साडे घरां दे विच जिन्ना निग जां हो सकदा वह नहीं इत्थे हो सकदा, बट फिर भी अपने वालों इंतजाम किए गए ने। ये कुछ खाण पीन दीआं वस्तां जिहड़ियां कि इन्हां बजुर्गां नूं इत्थे, बस इन्ना ही कुछ यही जड़ियां फैसिलिटीज़ ने, इंदे नाल ही ये रह रहे ने इत्थे और समा कट रहे ने। साढ़े नाल इत्थे दे प्रबंधक, हाँ जी, हाँ जी, इत्थे बहुत वधिया प्रबंध है साडा, कोई सानू इत्थे तंगी नहीं गी, खाण पीन दा दुध दा हर एक चीज़ की सानू मतलब कोई किसी चीज़ की तंगी नहीं गी, खाण अंदर सौण वास्ते साडे कोल बिस्तरे वाधू ने, रजाइयां सानू सेवा भी करी जान दे, लोग खाण पीन वास्ते भी सेवा करी जान दे ने। इत्थे जिन्ने भी बजुर्ग ने ओ 70-80 दे साल दे ने, ते इहो जी उम्र दे विच इन्नी कड़ाके दी ठंड दे विच की उहनां नूं मुश्किलां आंदियां ने उहदे बारे? किसे दी कोई मुश्किल नहीं हैगी, उहनां दे करके असीं वेलो इत्थे हीटर लवाते, अंदर हीटर लगे ने, उह भी सेवा लगी आ, हीटर च बैठे रात नूं मतलब बड़ा वधिया सौण दा, रजाइयां वाधू ने, गद्दे वाधू ने सौण वास्ते, खाण वास्ते दुध वाधू साडे कोल,
ਰਾਤ ਦੁੱਧ ਪੀਣ ਵਾਸਤੇ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਦੁੱਧ ਵਗੈਰਾ ਆ ਰਿਹਾ ਖਾਣ ਪੀਣ ਦਾ ਇਹ ਸਭ ਲੰਗਰ ਸੇਵਾ ਸੇਵਾ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਆਸ-ਪਾਸ ਦੇ ਪਿੰਡਾਂ 'ਚ ਹਾਂ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਰੀ ਸੇਵਾ ਹੋਣ ਰਹੀ ਆ ਉੱਥੋਂ ਸਾਰੀ ਸੇਵਾ ਜਿੱਦੀ ਆਉਣ ਰਹੀ ਆ ਦੁੱਧ ਆਉਣ ਰਿਹਾ ਕੋਈ ਖੰਡ ਦੇ ਜਾਂਦਾ ਕੋਈ ਪੱਤੀ ਦੇ ਜਾਂਦਾ ਕੋਈ ਬਿਸਕੁਟਾ ਹੋਣੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਬਿਲਕੁਲ 25-30 ਪੈਕਟ ਸਾਨੂੰ ਬਿਸਕੁਟਾਂ ਦੇ ਹੋਣੇ ਇਹਦੇ ਸਕੂਲ ਵਾਲੇ ਪਠਾਨਕੋਟੋਂ ਦੇ ਕੇ ਗਏ ਨੇ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਬਾਬੇ ਨਾਨਕ ਦੀ 20 ਰੁਪਏ ਦੀ FD ਜਿਹੜੀ ਅੱਜ ਤੱਕ ਚੱਲੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਉਹ ਬਿਲਕੁਲ ਇੱਥੇ ਪ੍ਰਤੱਖ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਪੁਖਤਾ ਇੱਥੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਇਹਨਾਂ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਵਾਸਤੇ ਉਮਰ ਦੇਖੋ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਹੌਸਲੇ ਸਿਰ ਝੁਕਦਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਅੱਗੇ ਕਿ ਇੰਨੀ ਉਮਰ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇੰਨਾ ਸੰਘਰਸ਼ ਔਰ ਇੰਨੀ ਕੱਟੜਤਾ ਦੇ ਨਾਲ ਬਸ ਸ਼ਬਦ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਮੁੱਕਰੇ ਨੇ ਕੈਮਰਾਮੈਨ ਲੱਕੀ ਸਰੋਜ ਦੇ ਨਾਲ ਨਿਸ਼ਾ ਪ੍ਰਭਾ ਲਤਪਾਲਮਾ ਬੋਰਡ रागी होम डेकोर गिव योर होम ऑफिसेज इंटीरियर एंड एक्सटीरियर वॉल सीलिंग फर्नीचर एंड डोर पैनल एन एलिगेंट लुक एक्सपर्ट इन यूवी पीवीसी वॉल वॉलपेपर्स पार्टीशन जाली वुड फ्लोरिंग आपकी काल्पनिक सोच को उतारे आकार में और आकार सवारे आपके घरों दफ्तरों और किसी भी प्रकार के व्यवसायिक स्थलों को 100% इको फ्रेंडली 100% मॉइस्चर प्रूफ 100% टर्माइट प्रूफ एक्सीलेंट वेदर एबिलिटी साउंड रिड्यूसिंग फायर रिटार्डेंट रिसाइकलेबल एंड लाइटवेट जैसी खूबियों से भरी शीट्स बेहतर व आधुनिक पसंद के लिए याद रखें रागी होम डेकोर केयर ऑफ रागी डिस्ट्रीब्यूटर्स एंड प्रमोटर्स वार्ड नंबर 11 नियर नोबेल्टी मॉल ममून रोड पठानकोट कॉन्टेक्ट अस ऑन 9540066113